रावलपिंडी की अडियाला जेल में कायम खसूसी अदालत ने साइफ़र केस में बान पीटीआई और शाह महमूद क़ुरैशी को दस साल बाशक्क़्क़्क़्कत की सज़ा सुना दी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खसूसी अदालत के जज अबूल हसनात जुलकरनैन ने ज़बानी मुख्तसर फ़ैसला सुनाया फ़ैसला सुनाने के वक्त बान पीटीआई टी और शाह महमूद कुरैशी काफ़मीमरे अदालत में मौजूद थे इस मौके पर बान पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को 342 का बयान काफनीमरे अदालत में रिकॉर्ड करने के लिए सवालनामा दिया गया बान पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी ने बयान दिया कि हमारे वकला मौजूद नहीं हम कैसे बयान रिकॉर्ड कराएंगे जज अबुल हसनात जुलकरनैन ने बान पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी से कहा कि आपके वकला हाजिर नहीं हो रहे आपको स्टेट डिफेंस काउंसिल फराहम की गई वकलाए सफाई ने सवाल किया कि हम जरा कर लेते हैं जज ने वलाए सफाई से कहा कि अपने मुझ पर अदम अतमाद किया है वाज रहे रहे कि गुजशत रोज़ अदालत ने बान पी टी आई और शाह महमूद क़ुशी के वकला को जरा का मौका दिया था फ़ैसला सुनाए जाने के मौके पर प्रॉसिक्यूटर जुल्फ़िकार नकवी स्टेट काउंसिल बान पी टी आई की बहनें शाह महमूद क़ुशी के अहल खाना मीडिया के नुमाइंदे और आम अफ़राध भी कोर्ट रोम में मौजूद थे चेयरमैन पीटीआई ने अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर के मरासले असाइफर को बुनियाद बनाकर ही अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ साज़िश का बयानिया बनाया था जिसमें उन्होंने दावा किया था कि उनकी हुकूमत के ख़ात्मे में अमेरिका का हाथ है ताहम कौमी सलामती कमेटी के अजलास में साइफ़र को लेकर पीटीआई हुकूमत के मौक़ की तरदीद की जा चुकी है इसके अलावा साइफ़र से मुतक़ चेयरमैन पी और उनके सबक़ सेक्रेटरी आज़म ख़ान की एक आडियो लीक सामने आई थी जिसमें सबक़ वज़ी आज़म को कहते सुना गया था कि अब हमने सिर्फ खेलना है अमरीका का नाम नहीं लेना बस सिर्फ ये खेलना है कि इसके ऊपर के ये डेट पहले से थी जिस पर आज़म खान ने जवाब दिया कि मैं ये सोच रहा था कि इस साइफर के ऊपर एक मीटिंग कर लेते हैं इसके बाद वफाकी काबीना ने इस मामले की तहकीक़त एफ आई ए के सुपर्द की थी आज़म खान पी टी आई के दोन हुकूमत में इस वक्त के वजीर आजम इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे और वो वज़ीआज़म के इन्तहाईरीब समझे जाते थे साइफ़र के हवाले से सबक़ डी जी आई एसपी आर लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ़्तार ने कहा था कि साइफ़र पर डामाई अंदाज़ में बयानियाँ देने की कोशिश की गई और अफ़वाहें और झूठी ख़बरें फैलाई गईं जिसका मक़द सियासी फ़ायदा उठाना था